नाशिकमध्ये निवडणुकीच्या प्रचारामध्ये मोदी जी आले होते मत मागायसाठी आले होते तिथं एका शेतकऱ्याने उभं होऊन सांगितलं की कांद्याबद्दल बोला तर त्याला सरळ त्यांनी पोलीस स्टेशनमध्ये नेऊन टाकलं म्हणजे शेतकऱ्यांच्या भावना सुद्धा देशाच्या प्रधानमंत्र्यासमोर मांडता येत नाही मांडल्या तर त्याला पोलीस स्टेशनमध्ये नेऊन टाकतात ते हे शेतकरी विरोधी लोक जे आहेत आणि एम एस पीच्याबद्दल ते बोलायला तयार नाही शेतकऱ्यावर गोळ्या टाकतात जेव्हा संसदीय त्या शेतकरी जायला निघतो त्यावेळेस गोळ्या टाकून मारलेलं आहे जे इंग्रजांनी पाप केलं नाही ते मोदी सरकारने केलं आणि काही इतिहासात जात नाही आताच्या घटना आहे त्याच्यामुळे हे हो बी जे पी आणि नरेंद्र मोदी सरकार हे शेतकरी विरोधी आहे सरकार एम एस पीच्याबद्दलचा निर्णय घेऊ शकत नाही आणि त्याच्यावरचं आ, एक शब्द पण मोदी सरकार बोलणार नाही ही परिस्थिती आज आहे अजून कुठलाही फॉर्म्युला तयार झालेला नाही आणि त्याबद्दल झाला तर आम्ही तिघही जण बसून आपल्या सामोर जाहीर करू अजूनही कुठला फॉर्म्युला तयार झालेला नाही राज्यातले जवळपास चोवीस पंचवीस नेते आणि केंद्रातले आमचे सगळे नेते त्याच्यामध्ये राहतील आणि ती येणाऱ्या विधानसभेच्या तयारीची ती मिटिंग राहणार बसू आता संख्याबळ कारण की आमचे अनेक आमदार खासदार झालेत

पंडरपुर में हमारा महाराष्ट्र के दैवत जो है उनमें एक बड़ी यात्रा होती है और उस यात्रा की शुरुआत हो चुकी है हर एरिया से वारकरी जो विचारधारा के लोग हैं करोड़ों तादाद में वो चलते हैं वैसे ही है, हमारे विदर्भ में संत गजान महाराज की पालखी भी उसमें जाती है और कल मैं जिस गांव में दौरे में था अकोला जिले के वाड़े गांव में उस गांव में वो यात्रा आई थी स्वाभाविक है कि उस पालथी पालखी का दर्शन करना मेरा दायित्व बनता था कर्तव्य बनता था और स्वाभाविक है कि मैं जिस मैदान में वो पालखी रखी थी वहाँ पे कीचड़ था और वहाँ पे मैं गया दर्शन लिया और वापस मैं निकला तो एक कार्यकर्ता पानी का अंडा लेके आया और उसने मेरे पैर के ऊपर पानी डाला और मैंने अपने हाथ से धोया अब उसको अलग ढंग से दिखाया जा रहा हो तो उसका है लेकिन मेरा सवाल ऐसा है मेरा तो काम उजाले का था मेरा तो कोई अंधेरे का काम मैं तो करता ही नहीं गलत तो काम हमने किया नहीं मैं तो एक सामान्य व्यक्ति हूँ किसान व्यक्ति हूँ लेकिन जो ई का कीचड़ जो लगा है कई नेताओं को जो सरकार में बैठे हैं सीबीआई का कीचड़ लगा है जो कई सरकार में नेता बैठे हैं वो अंधेरे में अपना कीचड़ धो रहे हैं उनका किसी का सर दबा रहे हैं किसी का पैर दबा रहे हैं उसको भी दिखाइए थोड़ा सा और जो इस तरह की बातें अपोजिशन कर रही है मेरा उनको सवाल है कि जो मेरा किसान की कर्जे के किचड़ में फंसा हुआ है उसको बाहर निकालो ना तुम उसके बारे में बात करो ना लेकिन वो उसके बारे में आप बात नहीं करोगे ऊपर से प्रीपेड मीटिंग मीटर देकर लाइट का उसके घर की लाइन बंद करने आप लोग निकले हो उन्हें विरोध किया लाइट के बिल आपने बढ़ाए महंगाई बढ़ा रहे हो नीट के एग्जाम में कई बच्चों को अपने बर्बाद कर रहे हो उनके परिवार को बर्बाद कर रहे हो केंद्रीय मंत्री बताते कि बिहार में पेपर लीक हो गए तो बिहार में भी तो आपकी ही सरकार है ना गुजरात में सरक... आपकी सरकार है गुजरात में लीक हुए तो मेरा यह सवाल है कि मैं तो एक किसान आदमी हो मेरे को ऐसा मोदी जी ने कहा था कि हर को घर देंगे उसमें नल देंगे नल में जल देंगे तो वो रहता तो मैं उस कार्यकर्ता को ऊपर से क्योंकि दोनों पैर में कीचड़ लगा था तो मेरे हाथ से तो दो ही पड़ता तो पानी कोई दूसरा डाले ना तो इतना ही हुआ है लेकिन अंधेरे में जो लोग ईडी का कीचड़ धो निकाल रहे हैं तो उसको भी थोड़ा डालिए मैं तो किसान एक आम आद्म, आदमी आद्म हूँ मुझे तो तुम मौका ही ढूंढे रहते हो कुछ लोग कि भाई इसको कैसा नाना पटोले को बदनाम किया जाए और लोकसभा के बाद तो ज़्यादा ही टारगेट में हुआ ऐसा मुझे लगता है लेकिन मुझे उसकी चिंता नहीं मुझे चिंता है राज्य की जनता की राज्य के किसान की राज्य के युवाओं की राज्य के गरीब लोगों की वो चिंता हमें कांग्रेस वो लड़ाई लड़ती है ये व्यक्तिगत लड़ाई में मुझे कोई इंटरेस्ट भी नहीं और कांग्रेस पार्टी कोई